Hey guys, this is Sheetal Singh. Today I'm here with my first video of YouTube channel for class 9th chapter The Fun They Had. So today we are going to study about the schools कि जो हमारे फ्यूचर्स के स्कूल्स होंगे वो कैसे होंगे और कैसे लगेंगे सबको। देखो अभी की जो सिचुएशन चल रही है उसमें क्या हो रहा है कि कोरोना पैंडेमिक में हम लोग जो है ऑनलाइन क्लासेस से पढ़ रहे हैं और हम लोग कंप्यूटर से पढ़ रहे हैं। वहाँ पे हमारी जो रूम्स हैं वही हमारी क्लासरूम्स हैं। बस डिफरेंस क्या होगा कि जो हमारे फ्यूचर्स के स्कूल होंगे वहाँ पे रोबोटिक टीचर्स होंगे, बट जो अभी के हमारे टीचर्स हैं दे आर ह्यूमंस। ये डिफरेंस होगा। और जो हम ई टेक्स्ट का मतलब होता है कि जो हम लोग पेपर देते हैं वो हम लोग पेपर देंगे कंप्यूटर स्क्रीन पे ही पेपर देंगे, बट अभी हम लोग किस पे देते हैं, कॉपीज पे, पेन्स, पेपर्स पे। ठीक है, सो लेट्स स्टार्ट द चैप्टर नाउ। इस चैप्टर में मार्जी रहती है विच इज अ गर्ल एंड देयर इज अ ग्रैंडफादर, okay, and it is and Tommy and Margie's mother, and there will be a county inspector. And let's start chapter. ये जो चैप्टर है ये बहुत साल बाद का है, क्योंकि अभी का सन क्या दिया गया है 2157, लेकिन जो ये स्टोरी जिसकी बताई जा रही है वो 155 साल के कुछ ऐसे ही करीब का है। ठीक है, नाउ लेट्स स्टार्ट। Margie even wrote about it that night in her diary. On the page headed 17th May 2157, she wrote, "Today Tommy found a real book." इसमें क्या होता है कि मार्जी नाइट के समय मीन्स रात के समय डायरी में 17 मई 2157 के रात में लिखती है कि जो टॉमी है वो एक रियल बुक मतलब एक असली बुक पाता है, क्योंकि जो वो लोग पढ़ते हैं वो कौन सी बुक होती है जो कि वो लोग कंप्यूटर पे पढ़ते हैं, और इसमें टॉमी क्या फाउंड करता है, एक रियल बुक, जो बुक्स अभी हम लोग पढ़ते हैं। ठीक, इट इज अ वेरी ओल्ड बुक। जो बुक है वो बहुत ही ओल्ड रहती है, बहुत ही ओल्ड बुक है। Margie's grandfather once said that when he was a little boy, his grandfather told him that there was a time when all stories were printed on paper. वो जो बुक उसने पाया था वो बहुत ही ज्यादा पुराना बुक था, बहुत ज्यादा। और जो मार्जी के ग्रैंडफादर थे उन्होंने एक बार बताया था कि जब वो छोटे बच्चे थे तो उन्होंने जो तब की जो स्टोरीज होती थी वो पेपर पे प्रिंटेड हुई होती थी, क्योंकि बहुत पुराना था। और उनके जो ग्रैंडफादर जब वो बच्चे थे तब बात थी कि जो स्टोरीज होती थी वो पेपर से प्रिंटेड हुई होती थी। नाउ they turned the pages, which were yellow and crinkly, and it was awfully funny to read words that stood still instead of moving the way they were supposed to on a screen, you know. जब उन्होंने पेजेस टर्न किया उस बुक का, जो टॉमी ने पाया था, उस बुक का जब उन्होंने पेजेस टर्न किया तो वो थोड़ा येलो और क्रिंकली क्रिंकली मतलब क्या होता है कि थोड़े जब पुराने पेजेस होते थे उनको मोड़ देते हैं तो उस पर कुछ लाइंस बन जाती हैं, तो उसका मतलब यहाँ पे क्रिंकली। जब उन्होंने पेजेस टर्न किया तो वो थोड़े येलो और क्रिंकली टाइप के हो गए थे, और वो उन्हें देखने में बहुत फनी लग रहा था, क्योंकि जब वो वर्ड्स पढ़ रहे थे उन्हें बहुत फनी लग रहा था, क्योंकि वो लोग एक ही जगह पे थे। बट जब वो लोग स्क्रीन पे वही चीज पढ़ते हैं तब वर्ड्स क्या करते हैं, मूव करते हैं, जैसे अभी मूव कर रहे हैं, जैसे हम कर्सर को ऊपर नीचे कर रहे हैं तो वैसे मूव कर रहे हैं। ठीक, एंड देन व्हेन दे टर्न्ड बैक on to the page before, it had the same words on it that it had when they read it the first time. और जब उन्होंने वापस उस पेज को टर्न किया उन्होंने देखा कि जो वर्ड्स थे वो सेम उसी पेज पे हैं जैसे पहले बार थे। Second paragraph, Gee, said Tommy, what a waste. When you are through with the book, you just throw it away. I guess our television screen must have had a million books on it, and it's good for plenty more. I would not throw it away. तो टॉमी मतलब अजीब सा बिहेवियर करके कहता है कि मतलब उसे कहता है कि क्या वेस्ट टाइप की चीज है ये, और जब हमें इसे थ्रो कर देनी चाहिए, मुझे ऐसा लगता है। उसने कहा कि जो हमारी टेलीविजन स्क्रीन है उसमें मिलियंस ऑफ बुक्स, उसमें बहुत सारी बुक है, क्योंकि अगर आप गूगल पे या किसी चीज पे कोई भी बुक सर्च करते हो तो आ जाता है, मतलब उसमें मिलियंस ऑफ बुक्स पड़ी रहेंगी। तो वही टॉमी कहता है, लेकिन जो हमारी बुक टेलीविजन स्क्रीन है उस पर मिलियंस ऑफ बुक पड़े होते हैं, तो हमें इसे थ्रो कर देनी चाहिए, और वो बहुत ही ज्यादा अच्छी भी होती है। तो मार्जी कहती है सेम विथ मी माइन, वो कहती है मेरे लिए भी। मार्जी वॉज 11 ईयर ओल्ड एंड टॉमी वॉज 13 ईयर ओल्ड।
So what happened here? She was 11 and had not seen as many telebooks as Tommy had. So मतलब जो टॉमी है वो 13 साल का था, मार्जी से बड़ा था, तो इसने इसीलिए उसने ज्यादा टेलीबुक्स देखी थी मार्जी से. She said, "Where did you find it?" तो मार्जी उससे पूछी तुम ये कहाँ पर पाए? तो टॉमी बताता है कि in my house he pointed without looking because he was busy in reading. In the attic, what it about? स्कूल. सो व्हाट हैपन हियर कि वो जब बताता है कि कहाँ पर ही पाए, उसने हाउस में. एटिक एक प्लेस होता है, मतलब एक टाइप का प्लेस जहाँ पे आपके थोड़े सामान जो होते हैं, थोड़े मतलब बचे हुए सामान, वो वहां पे रखे जाते हैं. तो एटिक में उसने वो बुक पाई थी. तो जब वो पूछती कि ये बुक किसके बारे में है, तो फिर वो बताता है कि ये बुक स्कूल के बारे में है. तो मार्जी वॉज स्कॉर्नफुल. स्कूल, व्हाट्स देयर टू राइट अबाउट? आई हेट स्कूल. तो मार्जी उसमें बहुत, उसको बहुत अच्छा नहीं लगा क्योंकि वो स्कूल बहुत हेट करती थी, वो उसको स्कूल बहुत हेट करती थी. मार्जी ऑलवेज हेटेड स्कूल बट नाउ शी हेटेड इट मोर देन एवर. तो मार्जी बहुत स्कूल हेटेड करती थी लेकिन अब वो उससे ज्यादा हेट करती थी. नाउ व्हाट हैपेंड हियर कि जो मार्जी है वो स्कूल तो बहुत ज्यादा हेट करती थी लेकिन अब वो उससे ज्यादा भी हेट करने लगी थी. क्यों हेट करती थी, चलो पढ़ते हैं. The mechanical teacher had been giving her test after test in geography and she had been doing worse and worse until her mother had shaken her head sorrowfully and sent for the county inspector. Now अब यहाँ पे क्या होता है, क्यों वो उसको हेट करती थी स्कूल को? इसलिए जो उसके मैकेनिकल टीचर मीन्स जो उसका रोबोटिक टीचर होता था वो क्या यहाँ पे करता था, उसको टेस्ट पे टेस्ट ज्योग्राफी में दिया जाता था और वो उसमें गंदे से गंदा करती जा रही थी. तो उसकी मम्मी ने, मतलब उसकी जो मदर थी, उन्होंने उसका हेड को एकदम तेजी से हिलाया सॉरफुली और एक काउंटी इंस्पेक्टर को भेजा. मीन्स एक जो मतलब उनकी कंप्यूटर स्क्रीन को सही कर लो वो. नाउ अब उसका कैरेक्टरिस्टिक क्या है या वो कैसे दिखता है, चलो पढ़ें. He was round little man with a red face, whole box of tools with dials and wires. और वो उसका जो फेस कैसा था, रेड फेस था और राउंड कलर का, राउंड में था. और उसके पास क्या था, होल बॉक्स ऑफ टूल्स, उसमें क्या क्या था, डायल्स थे और वायर्स थे. He smiled at Margie and gave her an apple, then took the teacher apart. वो मार्जी को देख के स्माइल करता है और उसे एक एप्पल दे देता है. फिर जो टीचर रहता है मीन्स कंप्यूटर स्क्रीन, उसको लेके वहां से चला जाता है. Margie had hoped he would not know how to put it together again, but he knew how all right and after an hour or so. So वो क्या सोची कि मार्जी जानती थी कि उसको कैसा उसको सही करना है, ये सब उसको आता है. तो कुछ देर बाद देयर इट वाज अगेन, फिर से वो जो स्क्रीन रहती, फिर से वो लार्ज एंड ब्लैक एंड अगली विद अ बिग स्क्रीन ऑन विच ऑल द लेसन्स वर शोन एंड द क्वेश्चंस वर आस्क्ड. फिर से जो है क्या होता है, बहुत बड़ी सी ब्लैक कलर की और अगली स्क्रीन वहां पे आ जाती है, जो सारे लेसन्स वहां पे दिखाई देते हैं और जो सारे क्वेश्चंस होते हैं वो पूछे जाते हैं. That was not so bad. The part Margie hated, वो उतना मतलब खराब नहीं था. The part Margie hated most was the slot where she had to put homework and test papers. जो सब ऐसा पार्ट था जो सबसे ज्यादा मार्जी हेट करती थी, वो क्या था, जहाँ पे उन्हें होमवर्क पुट करना रहता था और टेस्ट पेपर्स डालना रहता था, सबमिट करना रहता था. She always had to write them out in a punch code they made her learn when she was 6 years old, and the mechanical teacher calculated the marks in no time. तो वो हर समय उन लोगों को क्या करना था, पंच कोड में सबमिट करना करता था, राइट करना पड़ता था. और वो लोग उसे लर्न कर लिए थे कब, जब वो 6 साल की थी, अभी उन्होंने ये सब चीज सीख लिया था. और मैकेनिकल टीचर जो हुआ करता था, जो उनका पेपर्स थे, उसको बिना किसी समय लिए कंप्लीट कर देता था. आज के लिए सिर्फ यहीं तक का, आगे का पार्ट हम दूसरे वीडियो में बताएंगे. तब तक लिए बाय बाय, सी यू सून, स्टे होम, स्टे सेफ, थैंक यू.